हेलो परिवार लोग, सब कैसे हैं? सब कुशल मंगल होंगे, बहुत खुश होंगे। आज देखिए मैं किस प्लांट के फल से मिलवा रही हूँ। ये देखिए मुनगा का फल है। ये बहुत अच्छा है, सेहतमंद होता है। इनकी पत्ता का भी भाजी बनता है, बहुत अच्छा होता है। ये बाल के लिए तो बहुत रामबाण है। और सर्दी जुकाम होता है तो इनके सूप पीना चाहिए। ये थोड़ा सा राई सरसों पीस के और लहसुन मछली के जैसे इनकी सूप बनाइए और पी लीजिए। तुरंत छूम अंतर सर्दी बुखार खांसी तुरंत आराम हो जाएगा। तो जल्दी से इसे बनाइए और इनकी फ़ायदा उठाइए भरपूर और खुश रहिए। बाय।